लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले आपको अपना सोल्डरिंग आयरन ले लेना है। इसका ऊपर वाला जो हमें बॉल दिख रहा है उसको रिमूव कर लेना है। फिर इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है, पार्ट है जिसे हम सोल्ड करते हैं, उसको भी रिमूव कर लेना है। और रेगमाल, वाटरप्रूफ रेगमाल से हमें इसका ऊपर का जंग और जो कार्बन है उसको रिमूव करना है। ये वाटरप्रूफ रेगमाल है और ये है नॉर्मल। इससे हमें इसका ऊपर का जो कार्बन और जंग है उसको रिमूव कर लेना है। अब हमारा जो वाटरप्रूफ रेगमाल है उसका हमें मिनी पार्ट कट कर लेना है सीजर के थ्रू, और इसको हम रखते हैं नीचे। देन इसका जो ऊपर वाला पार्ट हमने निकाला था उसको इसके ऊपर रब करना है जब तक इसका जंग अच्छी तरीके से ना निकल जाता है। ये निकल चुका है, आप देख सकते हैं। जितना निकल रहा है उतना निकाल लीजिए, फिर हम कलर के थ्रू इसको अच्छे से फिनिशिंग लाएंगे इसमें। तो इसके बाद जो हीटिंग के ऊपर वाला पार्ट होता है, जो हीटिंग के ज़्यादा करीब होता है, उसको भी हम ले लेंगे, जैसे कि दिख रहा है आपको। इसके ऊपर भी हम इसी तरीके से रेगमाल से जो भी कार्बन और जंग वगैरह उसको रिमूव करेंगे अच्छे से।